अस्सलाम वालेकुम। अहमद ऑटो से अहमद हाजिर हूँ एक नई वीडियो के साथ। वीवर, अगर आपकी मोटरसाइकिल की टंकी लीक हो जाती है तो आपको एक नई मुश्किल का सामना करना पड़ता है। जी तो अपनी ऑडियंस के लिए इसी मसले का हल लेकर आया हूँ, वो भी सिर्फ 60 रुपये में, और आप 60 रुपये खर्च करके अपनी 3000 के खर्चे से बच सकते हैं। वीवर्स, आपने वीडियो को आखिर तक देखना है ताकि आपको हल में परेशानी ना हो। आप देख रहे हैं एक होंडा CD70 मोटरसाइकिल की फ्यूल टैंक है जो कि लीक हो चुकी है, और हमने इसको पेस्टिंग की है, इसकी रिपेयरिंग की है और ऐसे पायदार तरीके से की है कि अब ये अरसा दराज तक लीक नहीं होगी। जी तो वीवर्स, आपने अपनी जो मोटरसाइकिल की टैंकी है इसको घर पे ही ठीक करना है। तो आपने सबसे पहले चेक करना है कि आपकी टैंकी कहाँ से लीक है। आपने लीकेज को चेक करने के बाद अपनी मोटरसाइकिल की टैंकी को उल्टा लिटा लेना है। जैसे आप देख रहे हैं कि हमने भी इसको खोला नहीं है, और आप ये देख रहे हैं टैंकी यहाँ से लीक है, जहाँ पर ई लिखा हुआ है इसके बीच में 2 सुराख हैं, यहाँ से होल हो चुके हैं और टैंकी का पेट्रोल यहाँ से लीक हो रहा था। तो इसको किस तरीके के साथ रिपेयर करना है, आइए हम आपको तरीक़ेकार बताते हैं। आपने भी इस तरीके से पहले इस्तेमाल किया होगा इसको, लेकिन आप इस वीडियो को देखने के बाद मुकम्मल और पायदार तरीके के साथ इसको ठीक कर सकते हैं। जी वीवर्स, आपने एक तारों वाला ब्रश ले लेना है। अगर आपके पास है नहीं है तो आपने रिग मार के ज़रिए मोटरसाइकिल के जहाँ से लीकेज है वहाँ से इसका जो पेंट है, रंग है, वो अपने साफ़ कर लेना है। रंग को कुछ उतारने के बाद इसके ऊपर अच्छी तरह से रगड़ाई करनी है कि नीचे से जो इसका मेटल है, लोहा है, वो साफ़ हो जाए। उसके बाद आपने इसको खुशक कपड़े से साफ़ कर लेना है, और ये आपने डिपॉक्सी स्टील मैजिक लेनी है। इसमें आपको मिलती हैं 2 ट्यूबें, एक वाइट होती है और एक ब्लैक होती है, और अक्सर ये आपने पहले इस्तेमाल भी की होगी, लेकिन इस वीडियो को आप देखने के बाद इसको इस तरीके के साथ इस्तेमाल करेंगे और ये हम बहुत ही पायदार होगी। आपकी टैंकी यहाँ से लीक नहीं होगी, कहीं और से लीक हो जाएगी। तो आपने इसको दोनों ट्यूबों को जो है बराबर मकदार में ले लेना है। बराबर मकदार में निकाल के किसी भी आपके पास कोई पेपर है, गत्ता है या कोई चीज़ है, आपने उसके ऊपर इसको अच्छी तरह से पेस्ट कर लेना है। इसका पेस्ट तैयार होने के बाद जब ये इसका कलर ब्राउन हो जाए, ये ग्रे कलर हो जाए, तो आपने इसको फिर जहाँ से लीकेज है वहाँ पर लगानी है। देखना है ये है कि जहाँ पर आप लगा रहे हैं वो जगह अच्छी तरह साफ़ हो, खुश्क होनी चाहिए, गीली ना हो। इसको लगाने के बाद इसको खुश्क होने के लिए 30 मिनट दरकार होते हैं। चूँकि ये आपकी पेट्रोल वाला टैंक है, इसमें गैसेस का प्रेशर भी होता है। आपने फ्यूल टैंक जो है, जो इसका कैप है, वो खुला ही रहने देना है। अव्वल तो आप पेट्रोल इसमें से निकाल लें, नहीं भी निकालते हैं तो आपने इसका फ्यूल टैंक का जो कैप है उसको खुला छोड़ दें। और इसको आपने 30 मिनट की जगह आप इसको 40 मिनट या 45 मिनट तक खुश्क होने दें, क्योंकि गैसेस की वजह से इसमें नमी आ जाती है। तो आपने जब तक इसका अच्छी तरह से ठोस ना हो जाए, आपने इसको फ्यूल टैंक को वापस बंद नहीं करना। कोशिश करें आप पेट्रोल निकाल लें, और अगर आप घर में हैं तो ज़ाहिर ईज़ी होगा आपको, और आप इसको 1 घंटा भी रेस्ट दे दें तो जितना आप इसको खुश्क होने देंगे आपके लिए बेहतर है। इस तरीके के साथ आप लगाएंगे तो ये आपकी जो है अरसा दराज लीक नहीं होगी। और एंड पे आप ये एक स्टील पुटीन है, आपको कहीं से भी या किसी पेंटर से, डेंटर से भी मिल जाएगी, डेंटर, और आपने इसके ऊपर पेस्ट कर देनी है। और इस तरीके के साथ ये भी सेफ़ हो जाएगी। जो आपकी फ्यूल टैंक है जहाँ से नरम है वहाँ से दोबारा लीक भी नहीं होगा, और ये जो है अमल बहुत पायदार हो जाएगा। ये स्टील प्रोटीन है, इसको भी ये जल्दी खुश्क हो जाती है। आपने इसमें हार्डनर मिक्स कर लेना है, और ये आपको मिलेगी पेंट वाली दुकान से, वहाँ से आपने स्टील प्रोटीन ले लेनी है। कोई छोटी डब्बी ले ले तो भी ठीक है। जी वीवर, देखा आपने जो टैंकी की लीकेज थी हमने किस तरीके के साथ रिपेयर की है इसको। तो दोबारा जो है ये यहाँ से लीक नहीं होगी। आपकी टैंकी कहीं और से नरम हो से लीक हो जाए तो उसका कुछ नहीं कह सकते, लेकिन जो यहाँ पर आपने ये पेस्टिंग कर दी है यहाँ पे दोबारा लीकेज नहीं होगी। तो आपने ये 60 रुपये की मैजिक मिलती है, जो जिसमें 2 ट्यूबें होती हैं, सफ़ेद ट्यूब और ब्लैक ट्यूब है। इसको आपने बराबर मकदार में मिक्स कर लेना है, और फिर जिस जगह पर लगाना है उसको आपने सही अच्छी तरह साफ़ कर लेना है। जैसे आपने वीडियो के शुरू में देखे, हमने इसके ऊपर पहले इसका रंग हमने इसको पहले साफ़ किया, इसका रंग उतारा, इसको साफ़ किया, और इसके बाद आपने इसके ऊपर मैजिक लगानी है। मैजिक लगाने में अगर आपके पास स्टील प्रोटीन मौजूद है तो आप इसके ऊपर ये वाली पेस्टिंग कर दें, जो हमने इस पर पेस्टिंग की है। ये इस तरीके से ये स्टील हो जाती है, हार्ड हो जाती है।
تو اس کے ساتھ یہ ہے کہ اس کی لائف بڑھ جاتی ہے، دوبارہ یہ یہاں سے لیک نہیں ہوگی۔ پھر حاضر ہوں گے اگلی ویڈیو میں نئے کنٹینٹ کے ساتھ۔ اجازت دیجیے، احمد آٹوز کو